फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। यह मेरे पास देखिए टीवीएस कंपनी का अपाचे RTR 160 BS6 एफ आई वाली वेरिएंट बाइक है। उसके बाद यहाँ पर बात देखिए RTR 164 भी बाइक है, न्यू मॉडल BS6 बाइक है। और इस बाइक का फ्रंट से खट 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 का साउंड है, झरझर झरझर का साउंड हो रहा है। और जैसे ही कोई टूटा हुआ सड़क है, गड्ढे वाले सड़क है, जिस सड़क पे जर्क ज़्यादा है उस सड़क पे बाइक को ड्राइव करता है तो काफ़ी ज़्यादा फ्रंट से झरझर झरझर का साउंड सुनाई देता है। इसके लिए क्लाइंट एंड कस्टमर इस बाइक का सर्विस सेंटर में या कहीं पे बाइक का हैंडल का काम करवाया तो वहाँ पे हैंडल का बोल्डेसर जो है बोल्डेसर चेंज कर दिया था। उसके बाद देखिए यहाँ पे ग्रीस बिल्कुल ब्रांड न्यू ग्रीस लगा हुआ है। हैंडल का काम फाइनली कंप्लीट कर दिया, शॉकर का ऑयल को चेंज कर दिया। उसके बाद यहाँ पे बात कर ले फ्रंट वाले व्हील का जो वायरिंग खराब था, वायरिंग भी नया डाल दिया, फिर भी फ्रंट से शॉकर से झरझर झरझर का साउंड आ रहा है। प्लेन रोड पे बिल्कुल साउंड है, लेकिन गड्ढे वाले सड़क पे जैसे बाइक को ड्राइव करता है तो गड्ढे में जैसे बाइक इस तरह से ऊपर नीचे होकर बाइक चलता है तो उस टाइम शॉकर से काफ़ी ज़्यादा झरझर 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 का साउंड सुनाई देता है। इस साउंड को कैसे सोल्व करना है, इस साउंड को कैसे रिमूव करना है, टोटल स्टेप आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक मतलब वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा। इससे पहले अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजूली को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस बाइक का फ्रंट से शॉकर असेंबल को ओपन करें, क्योंकि साउंड जो है इस बाइक में वो फ्रंट से शॉकर में ही है। क्या आप लोगों के बाइक में फ्रंट से शॉकर में साउंड आ रहा है तो आप एक बार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस बाइक का शॉकर में ऑयल नया डाला हुआ है, फिर भी हम ऑयल को बाहर निकालेंगे, शॉकर में एक दूसरा सेटिंग करेंगे। क्या सेटिंग करेंगे वो भी आपको इस वीडियो के अंदर ही बताएंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बनिएगा। अगर आपके बाइक में फ्रंट से शॉकर में साउंड आता होगा, साउंड 100% रिमूव हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, शॉकर को हमने पार्ट बाय पार्ट ओपन कर लिए थे, बट शॉकर से हमने क्योंकि शॉकर यहाँ से लीक वगैरह नहीं था इसलिए शॉकर का एलसील वगैरह हम कुछ भी चेंज नहीं किया। सिर्फ और सिर्फ फ्रंट शॉकर में खट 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 साउंड था। इसके लेकर हमने बाइक का देखिए 2 स्प्रिंग शॉकर से बाहर निकाल लिए हैं। उसके बाद दोनों बुश है, दोनों ऊपर वाला चेक नट है। उसके बाद अपाचे 4V में 2 वार्सल दिया रहता है, 2 वार्सल है। उसके बाद यहाँ पे 2 फिर एक कट वार्सल है, एक नॉर्मल वार्सल है। ऊपर से ढक्कन के ऊपर से इस तरह कैप जैसा फिटिंग हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बात करें तो शॉकर ऑयल है, जबकि शॉकर ऑयल क्लाइंट एंड कस्टमर का कहना है 10 रोज पहले चेंज हुआ था। देखिए शॉकर ऑयल का 10 रोज में देखिए क्या कंडीशन हो गया, क्योंकि हो सकता है शॉकर ऑयल के जगह लोकल शॉकर ऑयल का यूज किया, इसलिए शॉकर ऑयल का एक कलर हो गया है। 10 रोज में शॉकर ऑयल बिल्कुल ख़राब हो गया है, जिसको भी हम साइड में रख लेते हैं। और शॉकर से काफ़ी ज़्यादा खटखट का साउंड भी है। तो अभी हम क्या करेंगे, शॉकर में शॉकर ऑयल नहीं डाल करके दूसरा कोई चीज़ डालेंगे। क्या डालेंगे वो भी आपको वीडियो के अंदर बतलाएंगे। अगर ये स्टेप फॉलो करने के बाद भी अगर शॉकर से साउंड रिमूव नहीं हो रहा है, उसके बाद आप हमें कमेंट बॉक्स में, अगर आपके हीरो का बाइक है, टीवीएस का, यामाहा का है, बजाज का है, उस बाइक में शॉकर से साउंड आ रहा है तो आप फिर हमें कमेंट बॉक्स में बतला सकते हैं। उसके बाद शॉकर के अंदर एक हाइड्रोलिक लगता है, इसके अंदर में बूस्ट लगा हुआ है, सस्पेंशन जैसा एक बूस्ट लगा है, हाइड्रोलिक लगा है, बहुत कल पुर्जा शॉकर के अंदर में लगा है। शॉकर के अंदर में पार्ट को ओपन कीजिएगा तो आपको एक एक करके पार्ट बाहर निकल जाएगा। अगर उसमें से कोई एक पार्ट भी खराब रहेगा तो भी शॉकर से खट खट का साउंड आएगा। और प्लेन सड़क पर नहीं साउंड, लेकिन गड्ढे वाले सड़क पर साउंड ढुप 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 का साउंड आएगा। देखिए शॉकर ऑयल सेटिंग करने के लिए हमने यहाँ पे एक जार ले लिया है, इस तरह का जार है, और एक शॉकर में शॉकर ऑयल डालेंगे। अभी हम डालेंगे 170 ml डालेंगे। कंपनी क्या कहता है नहीं कहता उससे मुझे कोई भी डिफरेंट नहीं, बट अभी अपाचे 4V बाइक में हम 160 या 170 ml ऑयल डाल दीजिएगा तो आपका शॉकर से ढुक ढुक का साउंड बंद हो जाएगा रिमूव। लेकिन शॉकर में साउंड आ रहा है तो उस टाइम शॉकर ऑयल नहीं डालना, उसमें आपको नया वाला इंजन ऑयल डालना है। नया वाला इंजन ऑयल इसलिए हम बोल रहे डालने के लिए, शॉकर ऑयल थोड़ा पतला होता है और इंजन ऑयल थोड़ा गाढ़ा होता है। तो शॉकर के अंदर में हाइड्रोलिक बूस्ट वगैरह लगा, बूस्ट में कहीं पे एक स्क्रैच आ जाता है या बूस्ट कोई ढीला हो जाता है, जिसको हम साइड प्ले बोलते हैं। अगर साइड प्ले आ जाता है तो उसको इंजन ऑयल मेंटेन कर लेगा और साउंड को रिमूव कर देगा। इसलिए हम शॉकर ऑयल की जगह क्या करेंगे, शॉकर में इंजन ऑयल का यूज करेंगे। लोकल इंजन ऑयल है, ओरिजिनल डालेंगे तो काफ़ी महंगा आता है, इसलिए हम लोकल ही इंजन ऑयल का यूज करेंगे, क्योंकि इंजन में तो डाल रहे हैं, शॉकर में डाल रहे हैं। फिलहाल इस बाइक में मैं 170 ml शॉकर ऑयल डाल रहा हूँ। यहाँ पे देखिए 200 है, इससे 2-3 पॉइंट नीचे है, 3 पॉइंट नीचे है। 170 ml शॉकर ऑयल डाल रहे हैं। एक शॉकर में आपको 170 ml शॉकर ऑयल डालना है, इस तरह से। देखिए शॉकर में शॉकर ऑयल डाल दिए। उसके बाद आपको शॉकर को 3-4 बार इस तरह से ऊपर नीचे कर लेना है। 3-4 बार शॉकर को ऊपर नीचे कर लिया। उसके बाद शॉकर में आपको एक्सप्रिंग डाल देना है। उसके बाद आपको एक नॉर्मल वार्सर मिल रहा है, इस वार्सर को आपको डाल देना है। उसके बाद ये बूस्ट को यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद फिर ऊपर में बिल्कुल जाम वार्सल है, इस वार्सर को आपको डाल करके ऊपर से इसका जो
मेन नट है, इस नट को आपको टाइट कर देना है। अंदर हमने शॉकर का जो काम था मेरा फाइनली कंप्लीट हो गया। आप देखिए शॉकर जो हमारा प्रॉपर वर्क कर रहा है, शॉकर हमारा प्रॉपर वर्क भी कर रहा है। तब एक शॉकर में हमने 170 ml शॉकर ऑयल डाले, तो दोनों ही शॉकर में 170 ml ही शॉकर ऑयल डालना है, न कि इससे कम डालना है न इससे ज़्यादा डालना है। और शॉकर ऑयल की जगह आपको इंजन ऑयल डालना है। चलिए दोनों शॉकर में फटाफट से हम ऑयल डाल देते हैं। देखिए शॉकर का काम जो था मेरा फाइनली कंप्लीट होगा। अब चलिए बाइक में शॉकर को स्टार्टिंग कर लेते हैं। उस बाइक को देखिए हमने टेस्ट ड्राइव लेकर के आ गए, क्लाइंट एंड कस्टमर ने भी टेस्ट ड्राइव लिया है। बाइक का फ्रंट से शॉकर से कोई भी अब गजब पर्पर का साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा। अब आपको चलिए हम क्लाइंट एंड कस्टमर से आपको बात करवा रहे कि मेरे वर्कशॉप तक कैसे पहुंचा क्लाइंट एंड कस्टमर ने, इनको कैसे मेरे बारे में पता लगा। क्योंकि सर जो है समस्तीपुर से है, मेरा वर्कशॉप है मधुबनी के खजूली प्रखंड में यहाँ पे, क्योंकि मधुबनी से भी 17-18 किलोमीटर दूरी पे मेरा वर्कशॉप है। यहाँ से समस्तीपुर का बात कर लें तो 130 या 35 किलोमीटर समथिंग होगा, और कितना किलोमीटर वो तो सर ही बतलाएंगे अप्रोक्स कितना किलोमीटर थोड़ा। तो फ्रेंड्स देखिए यही क्लाइंट एंड कस्टमर है जो हमारे वर्कशॉप से समस्तीपुर से चल कर गए सर है, और यहाँ कहीं पे सर सरकारी जॉब कर रहे हैं। तो इनको मेरे वीडियो देखने से पता लगा, कैसे पता लगा सर ही बतलाएंगे। थोड़ा सर आप बतलाए आपको कैसे पता लगा। इधर देखिए वीडियो मैं करीब मोबाइल पे सर्च किया, जो टीवीएस अपाची 4V का हैंडल रिपेयर का काम, तो मुझे 2-3 एजेंसी भी दिखाया। और उसके बाद एक बाइक पॉइंट खजौली करके नाम आया। जब मैं उसमें रिव्यू में देखा हूँ तो बहुत अच्छा रिव्यू मिला हुआ है जी सर, छोटू जी को, जो कि मिस्त्री का नाम छोटू जी है। और बहुत अच्छा रिव्यू वहाँ पे देख करके मैं सोचा जो चलो मैं चलता हूँ वहाँ पर एक बार खजौली, और जो कि मेरे यहाँ से 108 किलोमीटर है, वहाँ से 108 किलोमीटर। फिर मैं सैटरडे था तो आज हाफ टाइम ड्यूटी करके मैं निकला यहाँ पे। चलो देखते हैं सर आप कौन पोस्ट पे है, थोड़ा बताइएगा ऑडियंस को। मैं मीडिया, ऑनलाइन मीडिया हूँ, टैक्स से रिलेटेड, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जी। अब मेरे वर्कशॉप पे सर आने में आपको कोई दिक्कत तो नहीं हुआ? कोई दिक्कत नहीं। इधर मैं आ चुका हूँ तो मुझे रूट का पूरा मालूम था, लेकिन यहाँ पे नज़दीक पेट्रोल पंप है, इंडियन ऑयल पेट्रोल पंप है, वहाँ पे आकर के मैं पूछा, क्योंकि थोड़ा रास्ता संकरी रास्ता था, वहाँ पे मैं पूछा तो बताया थोड़ा सा आगे जाए और यहाँ पे खजूली बैक पॉइंट होगा वहाँ पे। मैं बोला ठीक है। और यहाँ पे आकर के मुझे एक तो सबसे पहले इनको धन्यवाद देना चाहूँगा, जो मेरा ये सबसे बहुत बड़ा काम था। इसमें मतलब काम कुछ नहीं था, लेकिन बहुत दिक्कत डिस्टर्ब मैं हो रहा था। यानी कि आप सब बोल्ट रेसर कितना बदले हैं? बोल्ट रेसर तो मैं अभी तक इस गाड़ी में 3 बोल्ट रेसर चेक ये 3 बोल्ट रेसर चेंज कर दिया। बाइक का भी 20,000 किलोमीटर चला, 20,000 किलोमीटर में 3 हैंडल का बोल्ट रेसर चेंज कर दिया। शॉकर ऑयल भी चेंज किया, जो कि आपको दिखलाए थे, और ऑयल दोनों चेंज कर ऑयल दोनों चेंज, फिर भी साउंड रिमूव नहीं हुआ था। नहीं हुआ था। देखिए मेन है कि देखिए शॉकर के अंदर हम लोग लोकल शॉकर ऑयल यूज कर देते हैं। इसके अब शॉकर के अंदर में हाइड्रोलिक लगता है, हाइड्रोलिक में जब बूस्ट लगता है बूस्ट कट जाता है। उस टाइम आपको क्या करना है, अगर शॉकर से साउंड आ रहा है, बोल्ट रेसर चेंज करके आप परेशानी में आ गए हैं, फिर भी शॉकर से साउंड रिमूव नहीं हो, तो एक बार आपको शॉकर के अंदर नया वाला इंजन ऑयल डाल देना है। इंजन ऑयल का क्वालिटी भी थोड़ा अच्छा होना चाहिए, कि लोकल से बेकार लोकल से लोकल इंजन ऑयल यूज नहीं, थोड़ा क्वालिटी होना चाहिए। कम दाम में भी अच्छा क्वालिटी का इंजन ऑयल आपको मिल जाएगा मार्केट में। आपको इंजन ऑयल शॉकर के अंदर डालिए। अब ये बाइक का आप टेस्ट ड्राइव लेते आपको साउंड कैसा लग रहा है? बिल्कुल ठीक लग रहा है। अब तो आपको कोई दिक्कत नहीं है? नहीं, अभी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग की बाइक में कोई ऐसा प्रॉब्लम है तो आप हमारे वर्कशॉप पे आकर के विजिट कर सकते हैं। बट अगर आप लोग कहीं दूर से हमारे वर्कशॉप पे आ रहे हैं, आप अपॉइंटमेंट लेकर के हमारे वर्कशॉप पे आएगा, नहीं था आपका बाइक का काम नहीं हो पाएगा। क्योंकि हमारे वर्कशॉप पे काम अधिक होने के पश्चात आपका बाइक का काम नहीं हो पाएगा। आप कहीं दूर से आ रहे तो अपॉइंटमेंट लेकर के आएगा। हमारे वर्कशॉप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, फेसबुक पेज का लिंक मिल जाएगा। सर के लिए आप लोग क्या रिव्यू दीजिएगा, आप कमेंट बॉक्स में बतला दीजिए। सर आप क्या कहना चाहिएगा हमारे ऑडियंस के लिए? आपके ऑडियंस से कहना चाहूँगा जो बहुत अच्छे काम करते हैं मिस्त्री साहब, बहुत रिस्पेक्टफुल से काम करते हैं, इसलिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। चलिए सर, तो थैंक यू। तो फिर से आप लोगों के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए। वीडियो को अपने दोस्त फ्रेंड्स लोग के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम, जय हिंद।